किसी भी बीमारी की आयुर्वेदिक चिकित्सा या हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयुर्वेदिक समाधान को सब्सक्राइब जरूर करें। आज हम बात करेंगे कि यदि कफ छाती पर सूख गया हो तो क्या करना चाहिए। 25 ग्राम तीसी को कुचलकर 375 ग्राम पानी में उबालें। जब 1/3 पानी रह जाए उसे मसलकर छानकर 12 ग्राम मिश्री मिलाकर रख लें। इसमें से एक चम्मच भर काढ़ा 1 घंटे के अंतर से दिन में कई बार पिलाएं। इससे बलगम छूट जाता है। जब तक छाती साफ ना हो इसे पिलाते रहें। खांसी से बिना कफ निकले ही कोई गर्म दवा खिलाई जाती है तो कफ सूखकर छाती पर जम जाता है। सूखा हुआ कफ बड़ी कठिनाई से निकलता है और खांसने में कफ निकलते समय बड़ी पीड़ा होती है। छाती पर कफ का घर घर शब्द होता है। उपरोक्त नुस्खे से सूखा कफ छूट जाता है। सूखी और पुरानी खांसी में निश्चय ही लाभ होता है। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।